किसी ने इस बच्चे को इतनी जोर से थप्पड़ मारा और अब इस लड़के का भाई क्या करेगा। इस बच्चे को कोई बहुत जोर से मुक्का मार देता है, जिसके बाद ये अपने भाई को इसके बारे में बताता है। लेकिन जब ये देखता है कि इसके भाई को बॉक्सर ने मारा तो ये देखकर हैरान हो जाता है और ये उस आदमी का मुकाबला करने के लिए बहुत जोश से जा रहा होता है, लेकिन वो उल्टा इसे ढेर कर देता है। जिसके बाद ये लड़का अपने छोटे भाई को समझाता है कि तुम उस बॉक्सर को अपनी बातों में उलझाओ और मैं मौका देखकर उस पर हमला कर दूंगा। वो बच्चा उस बॉक्सर के सामने चला जाता है। आगे ये बॉक्सर क्या करता है पर वो देखने से पहले आगे बढ़ने से पहले चैनल को कर दो सब्सक्राइब और वीडियो को ठोक दो प्यारा सा लाइक। वो बच्चा उस बॉक्सर को अपने पीछे लेकर भाग जाता है और मौका देखकर ये लड़का भी भाग जाता है।